Hello friends, this is Anil Jahar, welcoming on Electronic Academy. Okay, so let's begin with the next lecture, that is the lecture 5-4 of communication. Okay, now to join the technical part of 4D MRCJ, just contact on this email electronicacademyedu@gmail.com. Okay, let's begin with the today's lecture. As in previous lecture, we already discussed about the amplitude modulation and its stuff. Now today we are going to discuss about the angle modulation. Okay, now what do you mean by angle modulation? Angle modulation, it means that if the angle of the modulating signal or angle of the carrier signal is dependent or is vary according to the variation in the amplitude of the modulating signal or message signal, then this is known as angle modulation. Let's assume that a carrier signal, that is the C of t, is AC cos of 2 pi FCT into phi, so FCT plus phi. Okay, now this is the total angle. This is 2 pi FC into t plus phi is a total angle, that is that can be written like that at theta of t, because this is the phase and phase always be in radian. If this is in radian, then this part also in total part, that is 2 pi fct into t is a also in a radian, then theta is also in a theta of t is a also in a radian. So I just written like that, AC cos of theta of t. Now this is theta of t is a total angle. Okay, now agar message signal ke amplitude ka variation ki wajah se agar angle of the modulating signal, carrier signal, is varies, then that phenomenon is known as angle modulation. Now let's begin with that if the angle or if the frequency of the carrier signal FC is dependent on M of T, yani ki agar message signal ka amplitude vary kar raha hu na, agar message signal ka amplitude vary karne ke wajah se FC vary kar rahi hai, yani ki FC ki dependency M of T aa rahi hai, then that phenomenon is known as frequency modulation. At the same time, if the phase varies or phase dependent or if the total angle phase dependence on the M of T, then that phenomenon is known as phase modulation. Okay, let's begin with the next of phase modulation. Phase modulation, let's assume that before the modulation, carrier signal is AC cos 2 pi FCT. If the before modulation carrier signal was AC cos 2 pi FCT, after phase modulation, that is SPM of T, PM phase modulation ko likh raha hu, to SPM of T equal to AC cos 2 pi FCT plus ka phi of T. So this is known as phase deviation. Phi of T kya kehlayega? Phase deviation, jise aage. Okay, now phase deviation. So where phi of t is kpmt, where kp is a phase deviation sensitivity constant, phase modulation sensitivity constant, phase modulation sensitivity constant. Okay, now kp, agar phi of t equal to kpmt, then if this value can be written right like this only, kp M of T, now this become the general expression for the phase modulation. This is the general expression of the phase modulation. Okay, now phase modulation ka general expression kya ho gaya? AC cos of 2 pi FCT plus ka KP into M of T. Now M of T is a message signal. Here M of T is a message signal. If message single tone message signal ki baat karunga, then if it is sinusoidal, then let assume that a sinusoidal signal AM cos of 2 pi FM into T, then this will be the phase deviation, and the phase deviation will be like that, that is delta phi of phase modulation equal to hota hai maximum of KPM of T. Okay, so maximum of KPM of T ka जो भी आएगा, अगर मेरा मैसेज सिग्नल m of t equal to am cos of
टू पाई एफ एम इंटू टी है, यानी कि सिंगल टोन साइनोसोइडल सिग्नल है, देन द फेज डेविएशन ऑफ द फेज मॉड्यूलेटेड सिग्नल दैट इज डेल्टा एफ ऑफ पीएम फॉर फेज मॉड्यूलेशन, देन इट्स मैक्सिमम वैल्यू एम ऑफ टी की मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए एम हो जाएगी केपी मल्टीपल में, एंड इट विल बी द केपी इंटू ए एम. ओके, नाउ वी हैव टू कंसिडर दैट केपी की वैल्यू क्या होगी या यूनिट क्या होगी केपी की, यानी कि जो फेज डेविएशन सेंसिटिविटी कॉन्स्टेंट है वो फेज मॉड्यूलेशन, उसकी यूनिट क्या होगी. अगर मैं केपी ए एम की बात कर रहा हूं, अगर केपी की बात कर रहा हूं, क्योंकि देखो ये दोनों मल्टीपल में केपी इंटू एम, ए एम इज ए वोल्टेज सो इट इट्स यूनिट इज वोल्ट, तो केपी की यूनिट होगी रेडियन पर वोल्ट ऑलवेज. ओके, बिकॉज ये किसको शो कर रहेगा, फेज डेविएशन, और फेज डेविएशन को शो कर रहा है, इट मीन्स टोटल जो एंगल आएगा फेज डेविएशन किसमें आएगा, रेडियन में आएगा. सो अगर ये वोल्ट है तो ये रेडियन पर वोल्ट होगा, देन वोल्ट वोल्ट कैंसिल आउट एंड द वैल्यू ऑफ द फेज डेविएशन विल बी रेडियन ओनली. सो दिस इज द रेडिएशन फेज डेविएशन फॉर द फेज मॉड्यूलेटेड सिग्नल. ओके, नाउ लेट्स मूव इन द फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन. लेट अज्यूम दैट द फ्रीक्वेंसी ऑफ द कैरियर सिग्नल बिफोर मॉड्यूलेशन वाज इट इज एफ सी. बिफोर मॉड्यूलेशन कैरियर सिग्नल फ्रीक्वेंसी वाज एफ सी, आफ्टर फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन इट बिकम एफ आई. एफ आई इज एफ सी प्लस के एफ एम इंटू टी. वह के एफ क्या हो गया, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन सेंसिटिविटी कॉन्स्टेंट, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन सेंसिटिविटी कॉन्स्टेंट कहलाता है. ओके, नाउ अगर एफ आई इक्वल टू एफ सी प्लस के एफ इंटू एम ऑफ टी है, एम ऑफ टी क्या, अगर इसकी यूनिट की बात करूंगा तो यूनिट क्या हो जाएगी, इट्स डिपेंड ऑन, अगर ये केवल ये फ्रीक्वेंसी जो है, अगर ये हर्ज में है, ये हर्ज में इंस्टेंटेनियस फ्रीक्वेंसी हर्ज में आ रही है, देन एम ऑफ टी तो क्या हो जाएगा, इसका जो मैग्नीट्यूड आएगा, मैग्नीट्यूड ऑलवेज बी इन वोल्ट, तो ये क्या हो जाएगा, हर्ज पर वोल्ट. किसकी यूनिट है हर्ज पर वोल्ट, के एफ, लेकिन ये एस के एफ की यूनिट रेडियन पर सेकेंड भी हो सकती है, रेडियन पर सेकेंड पर वोल्ट भी हो सकती है, अगर यहां पर ये रेडियन पर सेकेंड में आ जाएगा, अरे गुड माय पॉइंट, यहां पर अगर रेडियन में आ जाएगा, रेडियन पर सेकेंड में, और ये फ्रीक्वेंसी आल्सो रेडियन पर सेकेंड में आ जाएगी, देन वी हैव टू राइट हियर के एफ इक्वल टू रेडियन पर सेकेंड पर वोल्ट, इट डिपेंड ऑन द यूनिट विच ऑलरेडी गिवन है. ओके, दिस इज द known as FI is known as instantaneous frequency. Okay, instantaneous frequency यानी कि instantaneously vary कैसे कर रहा, ये मैंने directly लिखा कहां से, let मेरा जो initially मैंने carrier signal assume किया था कि 2 pi FCT plus का phi, अगर ये theta जहां मैं assume किया वहां theta 80 assume कर लेता हूं तो ये total angle को represent कर रहा है, अगर theta 80 की बात कर रहा हूं तो theta 80 अगर मैं इसको vary कराऊं d theta, यानी कि इसको differentiate कर दिया मैंने d theta i by dt, then I can write it like that is 2 pi into FI, क्योंकि after modulation the frequency also varies, और आफ्टर फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन फ्रीक्वेंसी एफ आई हो गई है, पहले एफ सी थी अब एफ आई हो गई, यानी 2 पाई इंटू एफ आई इक्वल टू डी थीटा आई बाई डी टी. नाउ इफ आई वांट टू थीटा आई टी, यहां से यहां क्योंकि ये वैल्यू मैंने डायरेक्टली लिखा है, यहां पर ये जो वैल्यू आई है ये थीटा आई टी की कहां से आई है, अब इसको अगर इंटीग्रेट कर दूंगा तो इसको इंटीग्रेट करूंगा तो क्या वैल्यू आएगी, दैट इज थीटा आई टी इक्वल टू 2 पाई, और एफ आई की वैल्यू मेरे को पता है एफ सी प्लस का के एफ इंटू एम ऑफ टी. नाउ ऑन इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स, देन यहां तो इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दिया, तो थीटा आई टी इक्वल टू टू पाई एफ सी प्लस के एफ एम टी इंटू डी ऑफ टी. ओके, नाउ ऑन सॉल्विंग वी आर गोइंग टू गेट दैट इज दिस इज द जनरल एक्सप्रेशन फॉर द एफ एम सिग्नल. ओके, दिस इज द जनरल एक्सप्रेशन ऑफ द एफ एम सिग्नल. नाउ फ्रॉम हियर ओनली देखो, ए सी कोस टू पाई एफ सी टी प्लस का टू पाई इंटू के एफ इंटीग्रेशन जीरो टू टी एम ऑफ टी डी ऑफ डी टी. ओके, नाउ हियर ऑनवर्ड्स वी हैव टू देखो, ये टू पाई है ना, ये टू पाई कभी कभार क्या होता है कि जनरल एक्सप्रेशन में टू पाई को दिया नहीं जाता, क्यों नहीं दिया जाता, क्योंकि अगर ये जो टू पाई एफ सी टी ये ऐसा लिखा होगा ओमेगा सी टी, यानी कि ये रेडियन पर सेकेंड में इसकी वैल्यू ऑलरेडी गिवन होगी रेडियन पर सेकेंड, अगर मेरी फ्रीक्वेंसी रेडियन पर सेकेंड में हो गई तो ये रेडियन पर सेकेंड में होगी तो ये जो के एफ की यूनिट पर डिपेंड करेगा टू पाई आएगा मल्टीपल में नहीं आएगा, अगर ये यूनिट में के एफ की यूनिट आ रही है
यानी कि अगर रेडियन पर सेकेंड पर वोल्ट देन 2 पाई इज नॉट देयर ओके. लेकिन अगर यूनिटरी है लाइक दिस हर्ज पर वोल्ट, अगर हर्ज पर वोल्ट आएगी ना देन यहां पर 2 पाई प्रेजेंट होगा. ये मैं एक सिंबोलिकली बता रहा हूं क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव में भी क्या करता है वो केवल उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो रेडियन पर सेकेंड में दे देता है या फिर हर्ज वोल्ट में दे देता है, हर्ज पर वोल्ट में. तो हर्ज में फ्रीक्वेंसी दी है या रेडियन पर सेकेंड में वो उस आधार पर आएगा. यहाँ 2 पाई के एफ इंटू जीरो टू टी इंटीग्रेशन एम ऑफ टी डी टी. फ्रॉम हियर ओनली सम डाटा आई एम गोइंग टू इंट्रोड्यूस दैट इज, अगर मैं टोटल फ्रीक्वेंसी डेविएशन की बात कर रहा हूं और बिफोर इट लेट्स बिगिन विद द फर्स्ट टॉपिक नेक्स्ट पार्ट इज दैट, अगर यहां से देखो इंस्टेंटेनियस फ्रीक्वेंसी का मैं वेरिएशन देखना चाह रहा हूं. अगर मेरा मैसेज सिग्नल जीरो हो जाए, इफ एम ऑफ टी इक्वल टू जीरो एम्प्लाई दैट द इनिशियल इंस्टेंटेनियस फ्रीक्वेंसी विल बी क्यू के एफ इन टू एम ऑफ टी. इफ एम ऑफ टी इज जीरो देन द इंस्टेंटेनियस फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू कैरियर फ्रीक्वेंसी, यानी कि बिफोर मॉड्यूलेशन द कैरियर फ्रीक्वेंसी वाज एफसी एंड आफ्टर मॉड्यूलेशन आल्सो एफसी ओनली बिकॉज द मैसेज सिग्नल द मॉड्यूलेटिंग सिग्नल वैल्यू इज जीरो. नाउ इफ मैसेज सिग्नल वैल्यू इज पॉजिटिव देन एफआई विल बी ग्रेटर देन एफसी बिकॉज दिस इज द कॉन्स्टेंट वैल्यू, दिस इज पॉजिटिव. तो पॉजिटिव इंटू पॉजिटिव पॉजिटिव और एफसी प्लस समथिंग देन ऑब्वियस है एफआई शुड बी ग्रेटर देन एफ ऑफ सी. तो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन का ये जनरल एक्सप्रेशन भी ऑलरेडी लिख चुके हैं यहाँ पर ओके. सो इसमें जो ये वेरिएशन, ये कंप्लीट जो एंगल वेरिएशन आएगा उसको मैंने रिप्रेजेंट किया थीटा ऑफ आई ऑफ टी, थीटा आई टी. अगर ये थीटा आई टी है तो थीटा आई टी कैन बी रिटन लाइक दैट कि अगर मेरे को इंस्टेंटेनियस फ्रीक्वेंसी लिखनी है, इंस्टेंटेनियस फ्रीक्वेंसी लिखनी है तो इंस्टेंटेनियस फ्रीक्वेंसी अभी मैंने जो प्रीवियसली लिखा था कि एफ आई इक्वल टू और डी थीटा आई टी बाई डी टी इक्वल टू 2 पाई इंटू एफ आई. सो एफ आई कैन बी रिटन लाइक दैट इज एफ आई इक्वल टू 1 अपॉन 2 पाई डी थीटा आई टी अपॉन डी टी. नाउ फ्रॉम हियर वी कैन कैलकुलेट एफ आई ऑल्सो एफ आई. तो यहां से इसको 1 अपॉन 2 पाई इंटू इसको जो भी पार्ट दिया हुआ थीटा आई टी का इसको डिफरेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू टी टाइम के रिस्पेक्ट में. सो 2 पाई अपॉन 2 पाई कैंसिल आउट एंड हियर ओनली द एफ सी प्लस 2 पाई से 2 पाई कैंसिल आउट हो गया एंड के एफ इंटू और डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे एम ऑफ टी. नाउ देखो यहां से जो वैल्यू आएगी ये डिपेंड करेगी, अब ये मैक्सिमम भी हो सकती है और मिनिमम भी हो सकती है क्योंकि एम ऑफ टी पर डिपेंड कर जाएगा. ये सो नो सो डिपेंडिंग ऑन दिस ओनली दिस एफ आई ओ एफ आई कैन बी रिटन लाइक दैट एफ ऑफ मैक्सिमम दैट इज एफ सी प्लस का के एफ इन टू मैक्सिमम ऑफ एफ. और इसको जो एक्सप्रेशन आता है इसे बोलते हैं फ्रीक्वेंसी डेविएशन दैट इज के एफ एम ऑफ टी का मैक्सिमम वैल्यू ओके. तो मैक्सिमम ऑफ के एफ इन टू एम ऑफ टी, मैक्सिमम लिखना है तो मोड ऑफ टी लिखना है. तो डेल्टा एफ इज नोन एज फ्रीक्वेंसी डेविएशन, यानी कि फ्रीक्वेंसी उस सेंट्रल वैल्यू जो दी हुई है उससे कितना डेविएट हो रही है यानी कि कैरियर फ्रीक्वेंसी से. अगर एफ आई मैक्सिमम लिखना है तो मैक्सिमम कितना हो सकता है एफ सी प्लस का के एफ इंटू एम टी का मैक्सिमम वैल्यू, और के एफ इंटू एम टी का मैक्सिमम वैल्यू को कितना लिख सकता हूं मैं डेल्टा एफ. मैंने अभी बोला कि ये कहलाता है फ्रीक्वेंसी डेविएशन. सिमिलरली एट द सेम टाइम आई कैन राइट लाइक दैट एफ आई मिनिमम, यानी कि इंस्टेंटेनियस फ्रीक्वेंसी विल बी मिनिमम एट द वैल्यू. अगर क्योंकि जैसे मैं अगर मैसेज सिग्नल की फ्रीक्वेंसी की बात करता हूं, अगर मेरा साइनोसोइडल सिग्नल है तो ये साइनोसोइडल सिग्नल जिसको मैंने कोस सिग्नल लिया है तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू एएम हो जाएगी, एट जीरो पोजीशन पर माइनस एएम हो सकती है. तो ए मैक्सिमम वैल्यू अगर मैं साइनोसोइडल सिग्नल की बात करता हूं देन डेल्टा एफ साइनोसोइडल सिग्नल के लिए क्या हो जाएगा के एफ इंटू एएम. यस ओ नो, क्योंकि ये मैक्सिमम वैल्यू से डिफाइन करना, मैक्सिमम एएम होती है इसकी. तो साइनोसोइडल सिग्नल के लिए फ्रीक्वेंसी डेविएशन ऑफ एफएम सिग्नल विल बी के एफ इंटू एएम. सिमिलरली एफ आई मिनिमम इक्वल टू एफ सी माइनस का डेल्टा एफ. दीज आर द टू फॉर्मूलाज विच आर इम्पोर्टेंट फॉर द डीएमआरसी एंड ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशन बिकॉज एफ आई इक्वल टू एफ सी प्लस का यानी कि मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी और द मिनिमम पॉसिबल फ्रीक्वेंसी. नाउ सो टोटल फ्रीक्वेंसी स्विंग क्या कहलाएगा कि मैक्सिमम कितना हो सकता है और मिनिमम फ्रीक्वेंसी कितना हो सकता है, उन दोनों का जो डिफरेंस होता है वो कहलाता है टोटल फ्रीक्वेंसी स्विंग. ओके सो फ्रॉम हियर ओनली पॉसिबल फ्रीक्वेंसी स्विंग, टोटल पॉसिबल फ्रीक्वेंसी स्विंग ऑफ रिजल्टिंग एफ एम सिग्नल. तो कैसे निकालूंगा एफ मिनिमम
माइनस का एफ मैक्सिमम, उल्टा लिख दो, एफ मैक्सिमम माइनस का एफ मिनिमम। सो एफ मैक्सिमम कितना है, एफ सी प्लस डेल्टा एफ, एफ मिनिमम कितना है, एफ सी माइनस डेल्टा एफ। सो फ्रॉम ऑन सॉल्विंग दैट वी आर गोइंग टू गेट दैट द मैक्सिमम टोटल पॉसिबल स्विंग इज 2 डेल्टा एफ। नाउ फ्रॉम हियर यू हैव टू बी मोर कॉशियस अबाउट दिस वर्ड टोटल पॉसिबल फ्रीक्वेंसी स्विंग। यहां पर ये डेल्टा एफ क्या था, फ्रीक्वेंसी डेविएशन था, यहां पर ये क्या पूछ रहा है, फ्रीक्वेंसी स्विंग की। तो टोटल फ्रीक्वेंसी स्विंग इन एफएम सिग्नल विल बी 2 टाइम्स ऑफ डेल्टा एफ, यानी कि 2 टाइम्स ऑफ फ्रीक्वेंसी डेविएशन। ओके, ऑन दैट रिगार्ड वी आर गोइंग टू डू दिस प्रॉब्लम दैट इज एन अनमोडुलेटेड। ओके, मेरा अनमोडुलेटेड यानी कि जो भी टर्म दी हुई है अनमोडुलेटेड में, यानी कि बिफोर मोडुलेशन, अनमोडुलेशन अनमोडुलेटेड एफएम फ्रीक्वेंसी इज गिवन बाय 1 मेगाहर्ट्ज। अनमोडुलेटेड एफएम फ्रीक्वेंसी इट मींस इट व्हाट इज दिस, दिस इज एफ ऑफ सी, यानी कि बिफोर मोडुलेशन जो कैरियर फ्रीक्वेंसी कितनी थी वो दी हुई, यानी कि एफ सी इक्वल टू 1 मेगाहर्ट्ज। नाउ विद मोडुलेशन मैक्सिमम पॉसिबल फ्रीक्वेंसी ऑफ रिजल्टिंग एफएम सिग्नल इज 14 किलोहर्ट्ज। सॉरी आई राइट इट इन अ रॉन्ग वे, दैट इज इट इज 1400 किलोहर्ट्ज। ओके, सो अगर ये 1400 किलोहर्ट्ज है, यानी कि ये क्या चीज दिया हुआ है, ये दिया हुआ है एफ मैक्सिमम इक्वल टू मैक्सिमम पॉसिबल पॉसिबल फ्रीक्वेंसी ऑफ एफएम सिग्नल इज 1400 किलोहर्ट्ज एंड द प्रॉब्लम इज टू फाइंड डेल्टा एफ, यानी कि फ्रीक्वेंसी डेविएशन निकालना है और एफएम एफ मिनिमम निकालना है। ओके, नाउ फ्रॉम हियर ओनली वी कैन कैलकुलेट दैट एफ मैक्सिमम इक्वल टू कैरियर फ्रीक्वेंसी बिफोर मॉड्यूलेशन प्लस का फ्रीक्वेंसी डेविएशन, यही होता है, ये फॉर्मूला मैं यूज कर रहा हूं। तो एफ सी प्लस डेल्टा एफ, नाउ एफ है एफ मैक्सिमम गिवन है, एफ सी गिवन है, तो डेल्टा एफ निकाल लेंगे यहां से। तो डेल्टा एफ इक्वल टू एफ मैक्सिमम माइनस का एफ सी दैट इज 1400 किलो हर्ट्ज माइनस का 1 मेगा हर्ट्ज, और 1 मेगा हर्ट्ज अगर एफ सी है तो 1 मेगा हर्ट्ज को क्या लिख सकता हूं मैं, 1000 किलो हर्ट्ज लिख सकता हूं, नहीं लिख सकता, क्योंकि 1 मेगा हर्ट्ज इक्वल टू 10^6। सो माइनस का 1000, देन वी आर गोइंग टू गेट 400 किलो हर्ट्ज। दिस इज द फ्रीक्वेंसी डेविएशन फॉर एफएम सिग्नल। नाउ एफ मिनिमम, एफ मिनिमम के लिए फॉर्मूला अगेन यूज करेंगे कि एफ सी माइनस का फ्रीक्वेंसी डेविएशन, तो डेल्टा एफ इक्वल टू एफ सी इज 1000 किलो हर्ट्ज माइनस का, दोनों का जो भी यूनिट है ना वो सेम होने चाहिए, अगर ये किलो हर्ट्ज में है ये भी किलो हर्ट्ज में, दोनों का जो डिफरेंस, अगर दोनों या तो दोनों को मेगा हर्ट्ज में लिखो या दोनों को किलो हर्ट्ज में या फिर अदर यूनिट में, सेम यूनिट में लिखना है। तो ये देखो 1000 किलो हर्ट्ज लिख लिया मैंने, किसको, कैरियर फ्रीक्वेंसी को 1000 किलो हर्ट्ज माइनस का 4 किलो हर्ट्ज, देन आई एम गोइंग टू गेट दैट 600 किलो हर्ट्ज। दिस इज द एफ मिनिमम फ्रीक्वेंसी। सो रिगार्डिंग दैट फ्रॉम दीज टू फॉर्मूलाज we have done this problem. Okay, so total frequency swing will in FM signal is 2 times of delta F, and F maximum possible frequency FC plus delta F, F minimum FC minus delta F, or the frequency deviation delta F equal to KF into AM. One more thing is that beta, that is the modulation index of the FM modulation index. ओके, द बीटा इज नोन एज डेल्टा एफ अपॉन एफएम का जो रेशियो होता है उसे बोलते हैं फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन इंडेक्स, डेल्टा एफ अपॉन एफएम, ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है डेल्टा एफ अपॉन एफएम। और इसको अगर मैं साइनोसोइडल सिग्नल के लिए लिखूं तो क्या लिख सकता हूं, बाई के एफ इंटू एएम बाई एफएम, दिस इज बीटा फॉर एफएम। ओके, सो एफ ऑफ एम, नाउ बीटा फॉर एफ एम, यहां पर फ्रीक्वेंसी नहीं है, ये फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटिंग फ्रीक्वेंसी के लिए लिख रहा हूं, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन को मैं एफ एम रिप्रेजेंट कर रहा हूं कैपिटल में। ओके, लेट्स बिगिन विद वन मोर प्रॉब्लम। नेक्स्ट प्रॉब्लम इज दैट एन एफ एम सिग्नल हैविंग मिनिमम पॉसिबल, एक एफ एम सिग्नल दिया हुआ है जिसकी मिनिमम पॉसिबल फ्रीक्वेंसी ऑलरेडी गिवन, यानी कि अगर इसका सोल्यूशन लिखने स्टार्ट करें तो ये गिवन जो वैल्यू है वो क्या है, एफ मिनिमम। ओके, तो एफ मिनिमम ऑलरेडी गिवन दैट इज 1 मेगाहर्ट्ज एंड करस्पोंडिंग टोटल पॉसिबल फ्रीक्वेंसी स्विंग इज 1600 किलोहर्ट्ज। नाउ दिस वैल्यू इज डेल्टा एफ और 2 डेल्टा एफ, यू हैव टू बी मोर कॉशियस दैट
हियर इट इज नॉट गिवन डेल्टा एफ, इट इज गिवन टोटल पॉसिबल स्विंग. सो इट इज 2 टाइम्स ऑफ डेल्टा एफ इज गिवन, दैट इज 1600 किलो हर्ट्ज. नाउ फ्रॉम हियर ओनली वी कैन कैलकुलेट दैट डेल्टा एफ दैट इज द फ्रीक्वेंसी डेविएशन फॉर द गिवन एफएम सिग्नल दैट इज 800 किलो हर्ट्ज, क्योंकि 1600 से 2 को डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा 800 किलो हर्ट्ज. ओके नाउ एफ मिनिमम इज नोन, डेल्टा एफ इज नोन, नाउ वी हैव टू कैलकुलेट द कैरियर फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट. डेल्टा एफ, डेल्टा एफ वी ऑलरेडी कैलकुलेटेड, एंड एफ मैक्सिमम. नाउ फ्रॉम हियर ओनली दैट इज एफ मिनिमम इक्वल टू होता है एफ सी माइनस का फ्रीक्वेंसी डेविएशन. वी ऑलरेडी नोन दैट डेल्टा एफ इज 800 किलो हर्ट्ज, एफ मिनिमम 1 मेगाहर्ट्ज. सो एफ सी इक्वल टू एफ मिनिमम प्लस डेल्टा एफ दैट इज 1000 किलो हर्ट्ज, बिकॉज 1 मेगाहर्ट्ज कैन बी रिटन लाइक दैट 1000 किलो हर्ट्ज. मैंने 1000 किलो हर्ट्ज क्यों लिखा, क्योंकि डेल्टा एफ किलो हर्ट्ज में, या तो डेल्टा एफ को मेगाहर्ट्ज में कन्वर्ट करो या फिर इसको किलो हर्ट्ज में. तो मैंने क्या किया, दोनों को किलो हर्ट्ज में कन्वर्ट कर लिया, प्लस 800 दैट इज 1800 किलो हर्ट्ज और 1.8 मेगाहर्ट्ज, क्योंकि मेगाहर्ट्ज इक्वल टू 10^6. तो मैंने 10^6 कॉमन ले लिया, तो यहां से 10^3 से डिवाइड भी कर दिया. ओके दिस इज रिगार्डिंग एफ सी. नाउ वी हैव टू कैलकुलेट एफ मैक्सिमम, एंड एफ मैक्सिमम इज एफ सी प्लस का डेल्टा एफ. नाउ 1.8 और इफ यू कैन राइट लाइक दैट ओनली 1800 किलो हर्ट्ज प्लस का 800 किलो हर्ट्ज, सो यू आर गोइंग टू गेट दैट इज 2600 किलो हर्ट्ज एफ मैक्सिमम और 2.6 मेगाहर्ट्ज. ओके 1 मेगाहर्ट्ज इक्वल टू होता है 10^6 हर्ट्ज, और 1 किलो हर्ट्ज इक्वल टू होता है 10^3 हर्ट्ज. ओके तो वही यूनिट यहां यूज कर रहा हूं मैं. ओके सो दिस इज रिगार्डिंग द दिस प्रोग्राम. ओके लेट्स बिगिन विद द जनरल इक्वेशन फॉर द सिंगल टोन मैसेज सिग्नल फ्रीक्वेंसी. सिंगल टोन क्यों, क्योंकि जो मैंने मैसेज सिग्नल लिया एम ऑफ टी वो क्या लिया है एम इंटू कॉस ऑफ 2 पाई एफ एम इंटू टी. ओनली सिंगल फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट इज प्रेजेंट, दैट्स व्हाई दिस नोन एज मॉड्यूलेटिंग सिग्नल इज ए सिंगल टोन. और जो ये इससे रिजल्टेड सिग्नल का जो एफ एम सिग्नल का वैल्यू आएगा एस ऑफ एफ एम ऑफ टी इक्वल टू ए सी कॉस ऑफ 2 पाई एफ सी टी प्लस का बीटा टाइम्स ऑफ साइन ऑफ 2 पाई एफ एम इंटू टी. बीटा आई ऑलरेडी टोल्ड यू दैट इट इज ए मॉड्यूलेशन इंडेक्स ऑफ एफ एम सिग्नल. सो एफ एम सिग्नल का मॉड्यूलेशन इंडेक्स होता है, और बीटा की वैल्यू क्या होती है मैंने पहले भी बता दी है, फिर से लिख देते हैं अपन. बीटा इक्वल टू होता है डेल्टा एफ अपॉन एफ एम. ओके डेल्टा एफ इज ए मैक्सिमम ऑफ के एफ इंटू एम टी, बट फॉर साइनोसोइडल सिग्नल इट इज के एफ इंटू ए एम अपॉन एफ एम सिग्नल. ओके नाउ लेट्स बिगिन विद द सेकंड पार्ट दैट इज, अब देखो बीटा की वैल्यू के आधार पर एफ एम सिग्नल अगेन डिवाइड कर दिए जाते हैं 2 पार्ट्स में. 1 इज ए नैरो बैंड फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड सिग्नल एंड 1 इज ए वाइड बैंड मॉड्यूलेटेड फ्रीक्वेंसी. एफ एम को अपन 2 कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, एक होता है नैरो बैंड फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटिंग सिग्नल एंड अनदर वन इज ए डब्ल्यू बी एफ एम दैट इज वाइड बैंड. इफ बीटा इज ए लेस देन और इक्वल टू 1 देन इट इज ए नैरो बैंड, और बीटा इज ग्रेटर देन 1 then it is a wide band frequency modulated frequency signal. okay तो वाइड बैंड फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन और नैरो बैंड फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन दो तरह के होते हैं. ओके नाउ ऑन सॉल्विंग दिस जनरल इक्वेशन फॉर द सिंगल टोन एफ एम सिग्नल के लिए जो जनरल इक्वेशन दिया है कैसे सोल्व करेंगे, ए सी कोस ऑफ कोस ए प्लस बी का फॉर्मूला लगाकर कोस ए प्लस बी. ऑन सोल्विंग वी आर गोइंग टू गेट दैट एज ऑफ नाउ बीटा इज ए स्मॉल, फॉर नैरो बैंड फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन के लिए बीटा स्मॉल है, तो कोस ऑफ बीटा अगर जहां पर भी कोई टर्म आती है कोस ऑफ बीटा बीटा इज ए स्मॉल देन इट कैन बी रिटन लाइक दैट 1, और साइन ऑफ बीटा फॉर स्मॉल बीटा वी कैन राइट लाइक साइन ऑफ बीटा इज अप्रोक्सीमेटली रिटन लाइक दैट बीटा ओनली. सो ऑन सोल्विंग बाई इक्वेशन दिस इक्वेशन ऑन सोल्विंग एंड पुटिंग दीज वैल्यूज कॉस बीटा की वैल्यू 1 रख देंगे और साइन बीटा की वैल्यू बीटा पुट कर देंगे, क्योंकि नैरो बैंड फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन की बात कर रहा हूं जिसमें बीटा स्मॉल है,
सो वी आर गोइंग टू फाइनली ये जो रिजल्ट आएगा नैरो बैंड फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड सिग्नल का ये आएगा एस ऑफ एन बी एफ एम टी दैट इज एसी कोस टू पाई एफ सी टी। एसी कोस टू पाई एफ सी टी की बात करूं तो ये तो कैरियर सिग्नल था बिफोर मॉड्यूलेशन, यानी कि ये मेरा कैरियर सिग्नल हो गया, माइनस एसी बीटा बाई टू इंटू कोस ऑफ टू पाई इंटू एफ सी माइनस एफ ऑफ टी इंटू प्लस एसी बीटा बाई टू इंटू कोस ऑफ टू पाई एफ सी प्लस एफ एम इंटू टी। सो दिस इज ए लोअर साइड बैंड एंड दिस इज ए अपर साइड बैंड फ्रिक्वेंसी। ओके, लोअर साइड बैंड और अपर साइड बैंड और ये कैरियर। अगर मैं एक बात करूं कि जो मैं बोल रहा हूं कि एएम सिग्नल, एएम मॉड्यूलेटेड सिग्नल का जनरल इक्वेशन यही था कि सी ऑफ टी प्लस का एलएसबी प्लस का यूएसबी, क्या आ रहा था सी ऑफ टी और ए। जब मैंने एएम लिख रहा हूं तो इसका मतलब फुल एएम की बात कर रहा हूं ओनली। तो कैरियर सिग्नल कंपोनेंट प्लस का लोअर साइड बैंड फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट एंड अपर साइड बैंड फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स। ओके, नाउ अगर इन दोनों की बात करूं एनबीएफएम और एएम की बात करूं तो दोनों में देखो सिमिलरिटी है, एक पॉइंट पर डिफरेंस आएगा कि लोअर साइड बैंड फ्रीक्वेंसी भी ऐड हो रही है लेकिन यहां पर एलएसबी पर 180 डिग्री का फेज शिफ्ट है, यहां 180 डिग्री का फेज शिफ्ट है, अपर साइड बैंड ऐड हो रहा है तो यहां पर भी प्लस है अपर साइड बैंड, बट यहां पर एनबीएफएम में क्या हो रहा है लोअर साइड बैंड इज 180 डिग्री आउट ऑफ फेज विद रिस्पेक्ट टू एएम मॉड्यूलेटेड लोअर साइड बैंड फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट। सो अगर मैं बैंडविड्थ की बात करूं तो इसकी जो एनबीएफएम की बैंडविड्थ अगेन टू टाइम्स ऑफ एफएम हो जाएगी एनबीएफएम बैंडविड्थ। सो इसकी बैंडविड्थ भी रिगार्डिंग एएम सिग्नल की बैंडविड्थ के बराबर आती है और पावर कंजम्पशन जो हो रहा था पावर का टोटल पावर आ रही थी वो भी टोटल पावर ऑफ एनबीएफएम अगेन इक्वल टू एएम मॉड्यूलेटेड सिग्नल की टोटल पावर थी। तो ये एक ड्रॉबैक था टोटल पावर का एएम मॉड्यूलेटेड, दैट्स व्हाई मेनी केसेस एनबीएफएम को यूज ना करके अपन डब्ल्यूबीएफएम यानी कि वाइड बैंड फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन यूज करते हैं। क्यों? ड्यू टू दीज टू ड्रॉबैक्स ओनली डिफरेंस बिटवीन एएम और एनबीएफएम एलएसबी पर लोअर साइड बैंड फ्रीक्वेंसी पर जो एनबीएफएम है वो 180 डिग्री आउट ऑफ फेज होता है विद रिस्पेक्ट टू एलएसबी ऑफ एएम सिग्नल। ओके, तो जैसे अभी हमने एनबीएफएम का डिस्कशन कर लिया कि एएम और एनबीएफएम में केवल एक ही डिफरेंस होता है एट एलएसबी पर, लेट्स बिगन विद दिस प्रॉब्लम। आपको अच्छा कंसेप्ट मिल जाएगा यहां से। अगर एएम प्लस एनबीएफएम दोनों को ऐड करके एक सिग्नल को प्रोपोगेट कर रहा हूं, ए एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड सिग्नल प्लस एफएम यानी कि नैरो बैंड फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड सिग्नल विद सेम मॉड्यूलेशन इंडेक्स, यानी कि एएम का और एफएम जो एनबीएफएम है उन दोनों का जो मॉड्यूलेशन इंडेक्स है वो बराबर है, यानी कि अगर एएम का मॉड्यूलेशन इंडेक्स की बात करूं म्यू और एनबीएफएम का बीटा, दोनों की वैल्यू इक्वल है। ओके, अब वो वैल्यू इक्वल है कितनी वैल्यू है ये नहीं पता अपने को, लेकिन एएम प्लस एनबीएफएम विद सेम मॉड्यूलेशन इंडेक्स देन फाइंड द रिजल्टेंट सिग्नल विल बी ए एसएसबी सिग्नल या डीएसबी प्लस कैरियर सिग्नल, एसएसबी प्लस यानी कि सिंगल साइड बैंड प्लस का कैरियर सिग्नल या फिर डीएसबी एससी सिग्नल। ओके, जैसे कि अब हम मैंने पहले बताया था कि एएम और एनबीएफएम दोनों बराबर है, केवल एक डिफरेंस आता है एलएसबी पर, दोनों 180 डिग्री आउट ऑफ फेज है। जब दोनों का एडिशन करूंगा, ओके, जब दोनों सिग्नल्स को ऐड करके प्रोपोगेट करूंगा तो ऐड करके प्रोपोगेट करूंगा तो क्या हो जाएगा, यानी कि जो मेरा एनबीएफएम जो कैरियर सिग्नल है वो आएगा, मेरा जो लोअर साइड बैंड फ्रीक्वेंसी वाला टर्म है वो कैंसिल आउट हो जाएगा और यूएसबी सिग्नल आएगा। कैसे? जैसे मैं अगर इसको केवल सी लिख रहा हूं कैरियर सिग्नल को, सी प्लस एलएसबी प्लस यूएसबी, ये किसके लिए लिखा मैंने? एएम सिग्नल के लिए एम्पलीट्यूड मूल्य। लेकिन जब एनबीएफएम की बात करते हैं तो सी भी रहता है, यूएसबी भी रहता है और एलएसबी भी रहता है, डिफरेंस यहां पर केवल एक माइनस साइन का आता है। अगर दोनों सिग्नल को ऐड करूंगा मैं, अगर इन दोनों सिग्नल्स को ऐड करके प्रोपोगेट करता हूं, देखो ऐड करके ट्रांसमिट करता हूं तो क्या रिजल्टेंट सिग्नल क्या बनेगा, देखो यहां पर ये प्लस एलएसबी ये माइनस एलएसबी एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे और जो रिजल्टेंट दोनों का ऐड करके सिग्नल आया है उसका जो रिजल्टेंट आएगा वो क्या आएगा, कैरियर आएगा प्लस का यूएसबी आएगा, वो टू टाइम्स आएगा, उससे कोई मतलब नहीं अपने को। लेकिन अपने को क्या क्या टर्म्स रहेंगी, एक साइड बैंड सिंगल साइड बैंड रहेगा जो कि अपर साइड बैंड फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट रहेंगे और एक कैरियर सिग्नल। सो मेरा जो ये ओनली सिंगल साइड बैंड रहता तो ये मेरा क्या बन जाता, सिंगल साइड बैंड ओनली, और अगर कैरियर भी नहीं रहता तो एसएसबी एससी बन जाता, लेकिन एसएसबी प्लस एक कैरियर कंपोनेंट है तो रिजल्टेंट सिग्नल क्या रहेगा एएम प्लस एनबीएफएम का, कैरियर प्लस का सिंगल साइड बैंड
ओके तो एस एस बी प्लस सी, तो ये ध्यान रखना मैंने ये कैंसिल आउट इसलिए कर दिया क्योंकि इसने बोल दिया मॉड्यूलेशन इंडेक्स दोनों सेम है तो वो फैक्टर्स एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे। ओके लेट्स बिगिन। अभी जो प्रीवियसली अपन ने देखा था कि एक जनरल एक्सप्रेशन देखा था इन टर्म्स ऑफ बीटा फॉर सिंगल टोन मेसेज सिग्नल फ्रीक्वेंसी, नाउ फॉर अगर मल्टी टोन की बात आ जाए या कोई जनरल एक्सप्रेशन आ जाए तो मल्टीटोन जनरल मल्टीटोन मैसेज सिग्नल के लिए क्या आ जाएगा, एफएम सिग्नल विल बी लाइक दिस एस ऑफ एफएम ऑफ टी इक्वल टू एसी समेशन ऑफ एन इक्वल टू माइनस इनफिनिटी टू प्लस इनफिनिटी जे एन बीटा इनटू कोस ऑफ टू पाई एफसी प्लस एन एफएम इनटू टी। जब मल्टीटोन की बात करते हैं उसी टर्म में लिखेंगे कि एसी कोस टू पाई एफसी टी प्लस का बीटा टाइम्स ऑफ साइन कोस ऑफ या साइन जो भी टर्म आएगी साइन ऑफ टू पाई एफ एम एफ एम वन इंटू टी प्लस बीटा टू टाइम्स ऑफ साइन ऑफ एफ एम टू टू पाई इंटू एफ एम ऑफ टू इंटू टी एंड सो ऑन की एफ एम वन एफ एम टू एफ एम थ्री क्योंकि मल्टीटोन फ्रिक्वेंसी कंपोनेंट रखेगा मैसेज सिग्नल तो उनका जो जनरल एक्सप्रेशन है वो बेसल फंक्शन की फॉर्म में लिख जाता है। जे एन बीटा इज नोन एज बेसल फंक्शन और बेसल फंक्शन क्या होता है ये आपने मैथमेटिक्स में इजिली पढ़ाई पढ़ा होगा तो जे मैं यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। तो ये जो जनरल एक्सप्रेशन फॉर मल्टीटोन एफएम सिग्नल ये एक डायरेक्ट है आपको माइंड में रखना है याद एमटीआर कर लेना मेमोरी टिप्स के रूप में। ओके तो एसी जे समीशन आई इक्वल टू माइनस इनफिनिटी जे एन बीटा कोस ऑफ टू पाई एफ सी प्लस एन एफ एम। नाउ अगर यहां से एक एक्सप्रेशन से देखें तो देखो अगर मैं इसकी एफएम सिग्नल की बैंडविड्थ कैलकुलेट करने की कोशिश करूंगा तो बैंडविड्थ क्या मैक्सिमम पॉजिटिव फ्रीक्वेंसी माइनस मिनिमम पॉजिटिव फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस होता है लेकिन मैक्सिमम पॉजिटिव फ्रीक्वेंसी कितनी हो रही है यहां पर इनफाइनाइट। अगर इनफाइनाइट माइनस माइन्यूट कुछ भी डिफरेंस करूंगा तो इनफाइनाइट ही रहेगा यानी कि अगर जनरल वे में बात करूं तो जनरली जो एफ एम सिग्नल की बैंडविड्थ कितनी होगी इनफाइनाइट होगी लेकिन प्रैक्टिकली इट इज नॉट पॉसिबल। सो कार्सन अकॉर्डिंग एक साइंटिस्ट थे उन्होंने एक मेथड अप्लाई किया अकॉर्डिंग टू कार्सन रूल्स उसने क्या कहा कि उसने कहा कि जो मेरी सिग्निफिकेंट फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स है उनको रिटेन कर लेता हूं बाकी को मैं एलिमिनेट कर देता हूं। कैसे कि मैंने जो मेरी रिक्वायर्ड फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स हैं लोअर साइड में क्योंकि जो मिनिमम सिग्निफिकेंट फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट है उन्हीं में जो मैसेज की इंफॉर्मेशन है वो टोटल स्टोर हो जाती है लगभग 99.5% तक 95-99% तक जो टोटल मैसेज फ्रीक्वेंसी सिग्नल की जो इन्फॉर्मेशन है वो स्टोर कर ली जाती है लोअर फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट ओनली। सो लोअर फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स के अकॉर्डिंग कार्सन ने एक रूल दिया कि अगर केवल फर्स्ट ऑर्डर का मेरा एफएम सिग्नल हो फर्स्ट ऑर्डर का मतलब केवल एफएम को ट्रांसमिट कर रहा है बाकी अपर को बैंड पास फिल्टर यूज कर लिया फिर लोअर पास फिल्टर यूज कर लिया जो एफएम को पास करेगा बाकी हाई फ्रीक्वेंसी को एलिमिनेट कर देगा या फिर मैंने क्या यूज किया सेकेंड ऑर्डर तो सेकेंड ऑर्डर में यानी कि टू एफएम एनएफएम है नहीं अपर तो टू एफएम। इसके अकॉर्डिंग कार्सन ने एक रूल दिया कि द बैंडविड्थ ऑफ द एफएम सिग्नल विल बी बीटा प्लस वन इंटू टू टू एफएम। ओके तो बीटा प्लस वन इंटू टू टाइम्स ऑफ एफएम सिग्नल होती है बैंडविड्थ और ये जो फॉर्मूला है ये दोनों के लिए वेदर इट इज एनबीएफएम और डब्ल्यूएफएम दोनों के लिए वैलिड है। सो अभी अपने को पता है कि बीटा क्या होता है कि डेल्टा एफ अपॉन एफएम होता है तो बीटा की वैल्यू अगर यहां पर पुट कर दूं मैं यहां पर बीटा की वैल्यू देन और एफएम को अंदर मल्टीप्लाई कर दूं देखो टू को तो मैंने बाहर रख लिया ब्रैकेट में क्या आ गया डेल्टा एफ अपॉन एफएम इनटू एफएम तो एफएम से एफएम कैंसिल आउट हो गया डेल्टा एफ प्लस वन इनटू एफएम तो एफएम। तो ये जो जनरल एक्सप्रेशन आ गए यहां पर जो फ्रीक्वेंसी डेविएशन है वो एफएम फ्रीक्वेंसी डेविएशन है फेज फ्रीक्वेंसी डेविएशन कंपोनेंट एक और आएगा जो फेज मॉड्यूलेशन में हम बात करेंगे तो ये होता है ये एफएम फ्रीक्वेंसी का डेविएशन है। सो दिस इज द बैंडविड्थ ऑफ द एफएम सिग्नल ओनली। ओके लेट्स बिगिन विद द दिस टू प्रॉपर्टीज। अभी जब मैंने बात की थी कि डेल्टा एफ इक्वल टू के एफ इंटू एम होता है यस ओ नो और जो बीटा की वैल्यू है वो कितनी होती है डेल्टा एफ अपॉन एफएम यानी कि डेल्टा एफ अपॉन एफएम की मतलब डेल्टा एफ को अगर मैं ये लिखूं कि डेल्टा एफ अपॉन एफएम तो ये क्या लिखा जाएगा के एफ इंटू एम अपॉन एफएम ये सुनो। अब यदि मैंने मैसेज सिग्नल की जो एम्पलीट्यूड है इसको अगर मैंने डबल कर दिया मैंने क्या किया मैसेज सिग्नल एम्पलीट्यूड को डबल कर दिया अगर मैसेज सिग्नल एम्पलीट्यूड को डबल करूंगा तो क्या इफेक्ट होगा फ्रीक्वेंसी डेविएशन पर क्या फ्रीक्वेंसी डेविएशन भी डबल होगा यस ऑब्वियसली फ्रीक्वेंसी डेविएशन विल ऑल्सो डबल एंड द मॉड्यूलेशन इंडेक्स ऑफ एफएम सिग्नल यस मॉड्यूलेशन इंडेक्स ऑफ द एफएम सिग्नल ऑल्सो डबल क्योंकि के एफ इंटू एम तो जब एम्पलीट्यूड ऑफ मैसेज सिग्नल डबल्स देन द एफ डेल्टा एफ एंड बीटा बोथ डबल्स एंड द बैंडविड्थ ऑफ एफएम सिग्नल
अगर बैंडविड्थ की बात करूं, अगर ये डबल हो रहा है तो बैंडविड्थ भी ऑलमोस्ट डबल हो जाती है। तो ये एक नोट है कि इफ मैसेज सिग्नल एम्पलीट्यूड डबल्स देन डेल्टा एफ दैट इज द फ्रीक्वेंसी डेविएशन ऑफ द एफएम सिग्नल, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड सिग्नल डबल्स एंड बीटा आल्सो डबल्स। बीटा क्या है? फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन इंडेक्स, बीटा आल्सो डबल्स, और ये एफएम के लिए है तो इसलिए बीटा एफएम मैंने दे दिया, वैसे बीटा ही लिखा जाता है। इफ एफएम डबल्स यानी कि मैसेज सिग्नल फ्रीक्वेंसी डबल्स, अगर मैंने मैसेज सिग्नल फ्रीक्वेंसी डबल कर दी तो क्या डेल्टा एफ पर इफेक्ट होगा? क्योंकि देखो देयर इज नो इफेक्ट ऑन डेल्टा एफ, यानी कि फ्रीक्वेंसी डेविएशन पर कोई इफेक्ट नहीं होगा, क्योंकि एफएम उसके जो फॉर्मूला बन रहा है उसमें एफएम कहीं अपीयर नहीं हो रहा। तो एफएम डबल्स देन डेल्टा एफ इज इंडिपेंडेंट, डेल्टा एफ इंडिपेंडेंट फ्रॉम एफएम, यानी कि एफएम रिमेन्स कॉन्स्टेंट। एंड अगर बात करें उस किसकी, बीटा ऑफ एफएम, तो बीटा की बात करते हैं। देखो एफएम डिनोमिनेटर में अभी मैंने इसको पहले किया था डबल, अब मैंने क्या किया एएम को कुछ नहीं चेंज किया, केवल एफएम को डबल कर दिया। अगर एफएम को डबल कर दिया तो क्या इफेक्ट होगा? देखो केएफ इनटू एएम तो कांस्टेंट है, उस पर भी वैल्यू चेंज नहीं हो रही। अगर डिनोमिनेटर डबल कर दिया तो बीटा क्या होगा? ओके, तो बीटा सेम। तो बैंडविड्थ यहां पर जब फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन में अगर मैसेज सिग्नल फ्रीक्वेंसी को डबल करूंगा तो बैंडविड्थ चेंज नहीं होगी और ना ही डेल्टा एफ चेंज होगा, केवल चेंज होगा तो क्या होगा, मॉड्यूलेशन इंडेक्स ऑफ द फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड सिग्नल दैट विल बी हाफ्ड। बट द मैसेज सिग्नल एम्पलीट्यूड भी डबल कर दूंगा तो बैंडविड्थ भी डबल हो जाएगी, बीटा भी डबल हो जाएगा और डेल्टा एफ दैट इज द फ्रीक्वेंसी डेविएशन भी डबल हो जाएगा। ओके, दिस इज रिगार्डिंग फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन।